भारतीय रेलवे के ग्रुप डी एम्प्लॉयज बहुत ही ज्यादा मेहनती होते हैं, चाहे धूप हो, सर्दी हो या बारिश, ये हर मौसम में अपना काम करते रहते हैं। और इसमें भी एक कैटेगरी होती है ट्रैकमैन की, जो एक्सट्रीम कंडीशंस में ही अपने कंधे पर 20 से 25 किलो का वेट लेकर ट्रैक के साइड में चलते हुए अपनी ड्यूटी करते हैं। इन्हें हाथ ट्रॉली या कुछ केसेस में मोटर ट्रॉली भी मिलती है, लेकिन आमतौर पर चलकर ही अपनी ड्यूटी पूरी करते हैं। और इस चीज में कई सालों से कोई इनोवेशन नहीं हुआ था। अब जाकर रेलवे के इंजीनियर्स ने एक कार कम ट्रॉली मॉडल तैयार किया है, जो रोड और ट्रैक्स दोनों पर चल सकती है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसको लाइव ट्रैक पे यूज किया जाएगा। अगर अचानक से ट्रेन आती है तो इसको हटाने में काफी समय लगने वाला है। तो अंततः ट्रैक मैन अपनी ड्यूटी चलकर ही पूरी करने वाले हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है, नीचे कमेंट से जरूर